रंगों पर एक कविता से शुरुआत करना चाहती हूँ। कविता का शीर्षक है रंगों की बदकही में। रंगों की कहा सुनी में, बाता बाती में, हाथा पाई में, लाग लपेट में, छीन झपट में, हर किसी के अपने दावे थे। रंगों पर अधिकार के, उनके साथ सदाचार के। और भी कई बहसें थीं, कुछ के बहकावे थे, ढेरों रंगीन प्रस्ताव। रंगीन हिरासत थी, रंगीन हिदायतें, रंगीन थी हिमाकत उसकी, रंगीन थी वादा खिलाफी। रंगीन थे वादे कभी आग की लपट लिए, उसकी कब्र सफेद थी। रंगीन थे वादे कभी आग की लपट लिए, उसकी कब्र सफेद थी। सफेद थी मस्जिद की मीनार, सफेद थी रास्ते रोकती हर दीवार, सफेद था शांति का रंग, सफेद एक क्रांति का रंग। सफेद उसकी नींद का रंग था, सपना फिलहाल सब बदरंग था। रंग हाथ मरोड़ते थे, रंग जाल बुनते थे, रंग कहते थे किस्से। रंगों पर था अनकहा पहरा, पर उनका खेल था कोई बहुत गहरा। गहरे की साजिश थी ताकत की नुमाइश, गहरे की साजिश थी ताकत की नुमाइश। उलीचते उछालते में रंग, कविता हो सकती थी रुमानी भी, कुछ बेमानी भी। बहुत कुछ हो सकती थी कविता, बहुत कुछ हो सकती थी कविता। लेकिन संकट का दौर था, सरकार का जोर था। सरकारी जो नहीं थी इमारतें, वहां रंग का मतलब केवल नस्ल था। मुमकिन है यह केवल दृष्टि दोष हो, मुमकिन है यह केवल दृष्टि दोष हो, लेकिन नस्लवाद का कोई रंग नहीं होता, जैसे अपनापे का कोई रंग नहीं होता। लड़ाई के दिन थे और जगह जगह रंगों से दी जाती थी खतरे की सूचना। रचने वाले जाने किस रंग की दुनिया रचते थे। अनदेखा सूर्योदय। देर से हुई आज सुबह मेरी, देर से पहुंची मैं अपने पेड़ों के पास। मेरे पेड़ वैसे ही शांत खड़े थे कि जैसे मेरे आने के लिए ही खड़े हों, या कि मैं न भी आऊं तो कोई बात नहीं, या कि मैं न भी आऊं तो कोई बात नहीं। वो फूलेंगे गुच्छों में। पेड़ नहीं होते कभी भी अकेले, पेड़ नहीं होते कभी भी अकेले। वो सुनते भी नहीं जो कुछ मैं कहती हूँ उनसे। और मेरे बाद अगर कोई फनकार या राजा भी काट या कटवा कर उन्हें बनवाए सारंगी, तो उसकी धुनों में नहीं होगा मेरी कही हुई किसी भी बात का कोई राग। उसकी धुनों में नहीं होगा मेरी कही हुई किसी भी बात का कोई राग। पेड़ न चीनता है मुझे, न याद रखेगा। पेड़ों की बातों में होती है कोटरों और काठ की गुफाओं की बात, जड़ों और आदिम जलाशयों की भी बात। ऐसी ही बातें करते हैं पेड़, वो लोगों की बातें नहीं करते, वो उन्हें याद भी नहीं रखते। भुलक्कड़ होते हैं पेड़, भुलक्कड़ होते हैं पेड़। वो फर्क भी नहीं करते बस छांव में बैठने वालों और धूप में भी खड़े होकर बातें करने वालों का। भुलक्कड़ होते हैं पेड़, वो उन्हें भी छांव देते हैं जो उनके पत्ते, फूल, फुनगी, टहनी काट ले जाते हैं। भुलक्कड़ होते हैं पेड़। आखिर उम्र तो होती ही होगी पेड़ों की, आखिर उम्र तो होती ही होगी पेड़ों की, और उसे अपनी प्राकृतिक मौत मरने के लिए छोड़ने से बेहतर, या संभवतः बाद उसके उसकी सारंगी बनवा कर सुनना कि क्या सुनी उसने किसी की कही कोई बात नहीं।